कल्चर बेसिकली दिस इज मेड अप ऑफ द वर्ल्ड. ट्राई टू अंडरस्टैंड, डोंट ट्राई टू एनीथिंग. कल्ट और द ग्रीक वर्ड, लैटिन वर्ड कल्चर. नाउ द क्वेश्चन कम्स टू आवर माइंड कि सर ये है क्या कल्ट आर कल्चर्स. जेंटलमैन द मीनिंग इज टिलिंग और कल्टीवेटिंग और रिफाइनिंग. एनी ऑब्जेक्ट और आइटम इन सच ए वे इन such a way that its end product evokes and admiration. Just try to understand the word cult or cultures, the meaning of which is tilling, refining, cultivating any object or any item or any. Up to the extent, उस सीमा तक, that the end product creates, evokes a sense of admiration. अंत में वो evokes करता है और आपके मुंह से, हमारे मुंह से निकलता है, वाह क्या बात, मजा आ गया. This type of word we use or not? Yes. That is the culture. Or in other words, see the another. This culture, the Hindi word is Sanskriti. Basically, this is a Sanskrit word. Sanskriti. And it is written as in English Sanskriti. The word important is here what is this? Kri. Kri. Again in the Sanskrit, the meaning of the word Kri is gentleman, to do, kuch karna. In Hindi, the meaning is kuch karna. Kri, the core word is Kri. Kya kiya jaye?
what to do. So around us, we have the nature, isn't it? So around us, we have nature, prakriti. Around us, we have prakriti. Do you agree that in the prakriti, there is a raw material? Yes. In prakriti, there is a raw material. Or in nature, there is raw material. So this nature is filled with raw material. Now Mr. Sunny Baba is getting up and taking the lineage of Nalanda University. कि हम तो हेरिटेज हैं, हमारी विरासत थी, जिसे तब कहा जाता था ऑक्सफोर्ड ऑफ द महायानिज्म, महायान का उसे ऑक्सफोर्ड कहा जाता था, जहां के गेट पर तब इंट्रेंस होता था अंदर घुसने के लिए, एडमिशन नहीं कि कोई भी चले जाओ मेरा अंडा हाउस, यस क्या हो रहा है कैंटीन में दो चाय देना भाई, नो. For entering into the university, you have to pass a test that would be taken by not GS mentor. On the gate, to whom you refer as a chowkidar, gate ko Hindi mein kehte hain dwar in Sanskrit. Aur dwar ke rakshak god ko kaha jata hai pal, dwar pal. Whose stature in your eyes, wearing jeans, pant, t-shirt, is just only a guard. You have to pass that test, then you would be allowed to visit the campus. So Sunny Baba ka gussa aaya, kaha ab kuch karte hain. Tune kuch nahi kiya, jo raw material that were there in the Nalanda, he collected them and gave them a shape or a size. को इकट्ठा किया और मिट्टी था, मिट्टी का घरौंदा बना लिया. गांव में मिट्टी का घर घरौंदा कभी खेले हो? तो सर हम बी आर डायरेक्टली लैंडेड फ्रॉम लंदन, इसी के ऊपर हमारा जेट रुका था और पीछे के सीढ़ी से अंदर, क्या जाने. घर घरौंदा खेलते थे पहले बच्चे, अभी भी खेलते, मिट्टी के आपस में बनाते थे बालू बालू इकट्ठा करके. तो उसी का सनी बाबू ने एक सेब दे दिया, एक साइज दे दिया. वी कैन रिफर दिस एज सेप साइज इज, एम आई राइट और रॉन्ग? वी कैन रिफर दिस एज आकृति. सन्नी बाबा के दोस्त उठे, पुलकित, गुस्सा आ गया, उसको डिफॉर्म कर दिया. क्या कर दिया? हिंदी में इसे कहा जाता है विकृति. चेतना उठी कहीं, नहीं, यू आर नॉट डूइंग गुड, समथिंग आई एम गोइंग टू डू, एंड दैट इज सिंथेसिस ऑफ बोथ, known as Sanskrit. God se dekhna, the common word, the core word is here, what? Kri and Kri. And the meaning of this Kri is
Finally, the end product is in such a way that is creating a sense of admiration. A sense of, either if you want to understand by this way, or you want to understand by this way, this is the meaning of the first word, that is culture. Now, when the focus is to do, either in the safe side form or in deform, then it means whatever we do in our life, the language that we speak, the dress that we wear, the food that we eat, the belief that we have in Almighty, be it Ram, be it Rahim, be it Guru Nanak, be it Isa Masih, whatever we have in our life is the various aspect of culture. करते ही तो है, कपड़ा पहन रहे हैं, खाना खा रहे हैं, पढ़ रहे हैं, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, दिल्ली में आए, जीएस मेंटर में एडमिशन ले रहे हैं, रूम ले रहे हैं, कर ही तो रहे हैं इन वेरियस वेज. दिस इज द रीजन दैट इन वन वर्ड कल्चर इज डिफाइंड एज अ वे ऑफ लाइफ, जीवन जीने का तरीका. Now, when we see that this is a way of life, and you are seeing that whatever we do in our life are the various aspects of culture, then it is obvious everything from morning till evening, going to bed in the night and in the morning, getting up, everything from birth till death, whatever we do, be it philosophy, be it ideology, be it sitting or khali dimag shaitan ka ghar, haath mein pen, to koi nahi hai classroom mein kya bench pe ek design. Everything, gentlemen, comes in the broader term of. आई बात समझ में? समझ गए? नाउ दैट मींस दिस कल्चर कंसिस्ट ऑफ एवरीथिंग. व्हेन आई से एवरीथिंग, दैट मींस इट कंसिस्ट ऑफ बोथ मटेरियलिस्टिक एज वेल एज नॉन मटेरियलिस्टिक एस्पेक्ट ऑफ लाइफ एज वेल. एंड दिस इज नॉट द अचीवमेंट ऑफ अ सिंगल बॉडी. ये किसी एक आदमी की व्यक्तिगत उपलब्धि नहीं है. This is the accumulated collection of the living person as a society. या किसी व्यक्तिगत आदमी का अपना उपलब्धि नहीं है. It is a collective collection of the people who are living, that is society. Clear? Any doubt? If any doubt, please ask me. Now, if no doubt, then I am coming on the second topic, and that is civilization. Because most of the time, we people get confused with the word culture as civilization or civilization as culture. And oftenly we consider as a synonym. कि दोनों एक दूसरे के synonym से बेटा पर्यायवाची हैं. पर्यायवाची समझती हो क्या होता है? हैं? हाँ, words अलग होते हैं but the meaning is same. Known as synonyms. So we'll see now the civilization. So culture is clear.
Now civilization. Civilization. So to make it clear, I am trying to make it clear by the way of वो बचपन में जो पढ़ते थे लाइन खींच के डिफरेंस ताकि समझ में आए. बेटा जनरली व्हाट इज सिविलाइजेशन इन द हिंदी द सिविलाइजेशन इज कॉल्ड सभ्यता एंड दिस कल्चर इज कॉल्ड संस्कृति. नाउ जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड what do you mean by the word civilization or what do you understand by civilization you gentlemen evolution in the culture yes next and that term be used Oftenly we use that uncivilized. खास तौर से गर्ल्स विंग यूज टू गो इन द बर्थडे पार्टी एंड देन कमिंग बैक नो सिविक सेंस बोलने देते हैं. यस सनी नाउ विदाउट वेस्टिंग द टाइम आई एम कमिंग सी व्हाट इज कल्चर सॉरी सिविलाइजेशन Nisa, today is what? How much temperature outside? Yeah, आज छोड़ो इस समय दिल्ली में 90? अरे कुछ भी मतलब आम आदमी के टेम्परेचर लायक है. पीपुल आर डूइंग त्राहिमाम त्राहिमाम परेशान बोलो बट यू पीपुल सिटिंग हियर स्विचिंग ऑन Fixing it at 60, chilled. See the inequality? Just on a difference of hardly 10 to 15 meters, you people are enjoying here at the 16 degrees Celsius, even much more below than room temperature. And the person just outside the gate of GS Mentor is doing बड़ी गर्मी है बड़ी गर्मी ही इज सर्चिंग हियर एंड देयर फॉर एटलीस्ट कुछ तो ठंडा पानी मिल जाए ना मिले ठंडा तो कम से कम नॉर्मल मिल जाए बट सी द सन गॉड ही इज सो मच गुस्सा नो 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 टेक ऑल द टेम्परेचर आउटसाइड एंड हियर बी पीपल कमिंग एंड ओपनिंग द फ्रिज रेफ्रिजरेटर एंड टेकिंग अ बॉटल दो तीन आइस क्यूब भी रसना डाल दिया तो और मजा Now that riksha wala is there, wants to send the message his house, 100,000 kilometer away, but helpless. और अब कबूतर भी नहीं है कि वो गाना भेजे कबूतर जा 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 चिट्ठी देके आ. And you people, not only thousands, सात समुंदर पार, विदेशों में भी just live class हो रही देखो, all people are. क्या ये स्टॉप ऑल दीज थिंग्स आर देयर एंड दैट इज नेचर सूरज बाबा इज देयर एंड ही इज गुस्सा रेडिएशन इज कमिंग आउटसाइड बट बी पीपुल हैव बैंड द नेचर Isn't it? Question is why? Answer is for the fulfillment, for the welfare of common man, upliftment of their life. And then we compare
with the other one. और जिसके पास ये चीजें नहीं हैं, we used to say that they are inferior to us and uncivilized to us. कहते नहीं कहते? But that does not mean that is culture. No, this is totally different. See here. This is something that we have bent the nature. Why? To fulfill our desire. For that purpose, for the upliftment, for the welfare of people, for raising the standard of life, we form certain associations, be it political, be it social, be it economic, and then we compare with the other one, rest, and then we come to the conclusion that they are not having all those amenities or facilities. So, in comparison to us, uncivilized. यहां पर कहीं भी कल्चर का वर्ड मैंने यूज नहीं किया है. क्लियर? दैट मीन्स व्हाट? इट इज नॉट कल्चर. कल्चर इज समथिंग वेरी डिफरेंट फ्रॉम दिस द वर्ड सिविलाइजेशन. देन अगेन द क्वेश्चन कम्स, तो सर है क्या? तो जेंटलमैन, दिस कल्चर इज द इनर रिफाइनमेंट of what? Mind, body and soul. Inner refinement of what? Mind, of what? Body, of what? Soul. That means, can we say that this is outer refinement? Yes, outer refinement. Smartphone, outer refinement. It is not the inner refinement. But this is something, inner refinement. Up to the level that it evokes a sense of an admiration. Mind ka inner refinement. Various thoughts, various invention, various ideology. Am I right or wrong? Yes. Be it materialistic, be it non-materialistic, be it spiritualism, be it something atheistic. Mind se hi to nikal ke aa raha. And becoming culture. Transmitting from one generation to another and continue. See, Buddhism, atheistic. Mind hi to tha. Jainism, Buddhism says there is no God, there is no soul, but rebirth is there. Various philosophers, mind, body. Someone is making six pack, Salman Khan. Oh, no laughing. And that is becoming a culture, gym jana hai. Ancient time vyayam karna hai. Body, Bharatnatyam, Tandava. Various incarnations of Shiva, Nataraj, each one having a meaning, symbol, snake in the round neck, meaning. Every word has a meaning. Body, soul, inner refinement. Samajh gaye? That means, something we can say that this civilization is tangible. Dikhai deti. But this culture is intangible. Am I right or wrong? It is my culture. Whenever I come to the classroom, either it morning or evening or afternoon, I used to wish my students, good morning, dear. Good morning to all of you. It is not written. Dikhai nahi dega. If you can feel, it is good. If you cannot feel, it is so good. Intangible. Nowhere it is written that you have to respect your elders. Nahi to gussa ho jayenge. But it is intangible. We do it. Or
इन अदर वर्ड्स, इफ समझने के लिए मैं कह दूं बेटा दैट सिविलाइजेशन इज आवर बॉडी, तो समझने के लिए आई कैन से दैट कल्चर इज आवर माइंड, isn't it? Sorry. If civilization is body, शरीर है, तो civilization हमारा मन है. अर्थात इन हिंदी अगर ये तन है तो ये मन है, अगर ये आचार है, आचार means behavior, so this is विचार, ideology. Right or wrong? Civilization has always its origin as well as decline. Civilization has always origin. So, beta, जिसका जो उत्पन्न हुआ है वो नष्ट भी होगा तो इसका डेक्लाइन भी होगा. बट कल्चर इट इज ऑलवेज कंटिन्यूड. सी यर ऑन अ बोर्ड फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर देयर माइट बी पॉसिबिलिटी कि ड्यूरिंग द ट्रांसमिशन something I forget to transmit, that part is missing. He learned something from his own experiences, he added. Matlab, there can be some changes, but continuity would be there. So changes along with continuity. In Hindi, निरंतरता के साथ परिवर्तन. निरंतरता के साथ elements of, speak with me, changes along with. Yeah. Someone is there, वो कटा फटा वाला पैंट क्लास में, कोई बात नहीं. इमेजिन तो कर सकते हो, सब लोग देखते हो. गो बैक टू द स्टोन एजेस. स्टोन एज का नाम सुना है निशा? नो. क्या सुनी हो बेटा? वही सुनाऊ. अरे स्टोन एज इन हिंदी पत्थर युग, पाषाण युग. हम आप ऐसे नहीं आ गए थे डायरेक्ट. स्टेजेस. सो यू पीपल आई थिंक माइट हैव हर्ड स्टोन एजेस, पाषाण युग, पत्थर का युग. तो यू माइट कम अक्रॉस दोज वर्ड्स, पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक, डिफरेंट डिफरेंट फेजेस हैं. एनीवे, so हम ऐसे नहीं थे. इन द पैलियोलिथिक एज पीपुल यूज टू फॉलोइंग सर्टेन वर्क्स लाइक फूड गैदरिंग, फिशिंग, हंटिंग. और ये बेटा लेवाइस और कौन कौन सी कंपनी है, टॉमी हिल का लड़कियां मैडम का शर्ट नहीं आता था, तो नंगे पोंगे हंसो मत रहते थे. और देवानंद का गाना, जो मिल गया उसी को मुकद्दर समझ लिया, जो खो गया उसे मैं भुलाता चला गया. अपना मस्त है, थोड़ा थोड़ा लर्न किया चीजों को, देन स्टार्टेड टू बॉडी को बड़े बड़े लीव्स पत्तियों से ढकने लगे. मोर सिविलाइज्ड, तो कपड़ा पहनने लगे. और सिविलाइजेशन, तो उसमें थोड़ा एम्ब्रॉयडरी वगैरह करवाने लगे.
और थोड़ा तो कुछ और, कुछ और, कुछ और करने लगे और आज पहुंच गए जीएसटी सर्ट पे। ठीक, पैंट शर्ट ले लो, कोट पैंट ले लो, am I right? Elements of changes along with today again we are repeating. तब पूरे नंगे रहते थे, अब थोड़े थोड़े नंगे। No, don't take it lightly. Try to understand the meaning what I want to convey. आज हम पूरे नंगे नहीं है बेटा, but थोड़े बहुत हैं। क्यों? आज के दो साल पहले, तीन साल पहले तो नहीं थे, चार साल पहले। Why? Because it is continued along with some changes. और अथवा इतिहास हमेशा अपने आप को दोहराता है। History always repeats itself. This repetition might continue some changes, but it is always continued. So this is one of the basic fundamental feature of culture. तो ये है सिविलाइजेशन और ये है इन वन गो। इफ सिविलाइजेशन इज टेंजेबल, आवर कल्चर इज इनटेंजेबल, मीन्स वी कैन टच द सिविलाइजेशन। अच्छा चेयर, अच्छा शर्ट, बट वी कैन नॉट टच द कल्चर। वी कैन ओनली फील, फील गुड, अच्छे दिन आ गए, देश बदल रहा है। कल्चर, पार्टी कल्चर। इफ इट इज बॉडी, देन इट इज माइंड। It is behavior, then this is ideology. Your behavior is that you treat each and everyone on par. In the Western countries, no one called with the name, sir. Even they are professor or vice chancellor, they used to take with the name. Hello, dear Blanc. Hello, Andrews. यहाँ पे गुरुजी को सर ना कहो तो फिर समझ लो कितना अनकल्चर्ड बोल देते हैं। ये नहीं बोलते हैं अनसिविलाइज्ड, अनकल्चर्ड। आया और सीधे नाम लेता है, हेलो प्रोफेसर त्यागी, अनकल्चर्ड। बोलो, स्टूडेंट देखता हूं, अगर टीचरों से यूपीएससी की इवन तैयारी करने वाले बच्चे हाथ मिला लेते हैं जो थोड़ा सा मॉडरेट है, एक्सट्रीमिस्ट लंडन एजुकेटेड है, तो बाकियों के थोड़ा सा ईगो हर्ट हो, हाथ मतलब behavior, and this is has origin along with decline. It is continued along with some. और ये सबसे बड़ा किसका feature है? अभी मैंने बताया इतिहास का. In the last but not the least, overall the history is our culture. Be it ancient, be it medieval, be it modern, even be it present. The overall part is culture. So my advice is don't take it in an isolation. Everything is a part of culture. When you say the word, as soon as the word comes to our mouth, that culture is a way of life. Aur itna samajhne ke baad, to ab agar koi confusion hai ki nahi culture to bas wahi hai, dance, drama, music. To beta, Nisa, ये गलती मत करना, क्योंकि यूपीएससी के एग्जाम में हाँ रिटेक का मौका नहीं है कि कंट्रोल जेड दबा दो तो अंडू हो जाएगा। नो, अब तो काले ब्लॉइंग प्लेन से भरना होता है और एक सवाल तो जाएगा ही अपने साथ, 0.33 दूसरे का भी ले जाएगा। एंड थैंक्स टू यूपीएससी दिस टाइप ऑफ पेपर लाइक दिस ईयर है, थोड़ा सा एक प्रेस्टीज गरिमा उसकी बच गई। मैंने डे बाई डे तो मुझे लग रहा है डिक्लाइन हो रहा था, बट नाउ दे हैव रिगेन इट, repose the faith of the those who are serious aspirant. अब देखो सवाल इस साल का, जैनिज्म का सवाल उन्होंने पूछा। Anyone can claim, sir, history है जैनिज्म है, तो मैं कहूंगा भाई साहब तो फिर जैनिज्म है क्या? ये हमारा अपना वे ऑफ लाइफ है कि हम जैनिज्म को पूछते हैं। Am I right or wrong? One question was there, बोधिसत्व, फ्यूचर बोधिसत्व। You can claim, sir, one can claim, sir, this is Buddhism. Yes, of course you are right, it is Buddhism, part of ancient history, but part of culture as well. You cannot make a watertight compartment that this is culture, this is history. What is history? Iti plus has.
What is history? What is history? Full form is in itihas. In one word, iti plus has. It means whatsoever, wherever, whenever, whomever, wherever, what, whatever, wheresoever, whomever, however, ever, ever, ever. उसका क्या हो गया? Become. Has की अंग्रेजी क्या होती है? Don't say decline. Become. Depreciation. Depreciation. This is not decline. Depreciation. आपको सर ने बताएंगे सर इकोनॉमी में डेप्रिसिएशन छह. गाड़ी का इंश्योरेंस कराते हो ना, उस साल 10 लाख पे होती है, अगले साल 8 लाख पे होती है, कहते हैं 2 लाख रुपए डेप्रिसिएट हो गए सर, गाड़ी का 6 हुआ ना. इधर देखना, वट एवर, वेर एवर, हुएवर, हाउ एवर, उसका एंड नहीं हुआ बेटा, क्या हो गया बोलो? और अगर इस डेप्रिसिएशन को नहीं रोका गया तो उसका एंड होगा कि नहीं होगा बोलो? इफ यू आर नॉट गोइंग टू चेक दिस डेप्रिसिएशन, गाड़ी ले लिया उसका डेप्रिसिएशन हो रहा, छोड़ दिया खुले मैदान में जाड़ा गर्मी बरसात, व्हाट विल हैपन? हाँ, डिक्लाइन, समाप्त हो जाएगा बेटा. लेकिन पहले डायरेक्ट समाप्त नहीं होगा. तो व्हाट सो एवर माने जो भी, वेर एवर माने जहां भी, हाउ एवर माने जैसे भी, हु एवर माने जो भी था, उसका क्या हो गया? और अगर उसे रोका नहीं गया तो क्या हो गया? और डिक्लाइन होता है तो क्या कहते हैं? वही क्या है? वन लाइन में समझ लो. अभी क्लास हो रही ना मेरी? जस्ट आफ्टर फिनिशिंग द क्लास यू विल से इट विल बिकम पार्ट ऑफ टुडेज हिस्ट्री. अभी क्लास खत्म नहीं हुई, क्लास थी उसका डेप्रिसिएशन हो गया, कल वाली क्लास में आज वाली चीज नहीं ऐड होगी वैल्यू, और धीरे धीरे करते करते मेरा सिलेबस कंप्लीट और देन आई विल बी आउटसाइड एंड देन विल आई से अच्छा तो अब चलता हूं, दुआओं में याद रखना, क्योंकि तो हमारा एंड हो गया. वही अगर सर ने 2-4 क्लास रोक ली मेरी बीच में और कहा सर इसको बाद में कराइएगा, तो उसको उन्होंने मेंटेन कर लिया. आई बात समझ में? तो दिस विल बिकम हिस्ट्री. यही तो होता है, हैं? सो दैट मींस ओवरऑल पार्ट दैट वी हैव टू कवर विल आल्सो बी देयर इन द हिस्ट्री. थर्ड टॉपिक, थर्ड टॉपिक इज कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कल्चर. कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कल्चर, थर्ड टॉपिक इज कैरेक्टरिस्टिक ऑफ. ही स्लीपिंग आर एवरीथिंग इज फाइन. यस, ग्रेट माइंड इज एट वर्क, प्लीज डोंट डिस्टर्ब. नाउ, तो अभी तक समझ गए सब लोग? हैं? इन सबको लिख रहे हो ना साथ साथ में? नहीं लिख रहे हो? कोई बात नहीं, रिकॉर्डेड तो होगा ही. नाउ, अब मना किया है जब लिखवाना होगा. देखिए, अब थोड़ा सा ध्यान रखना, पॉइंट लिख लिया करना, क्योंकि अभी जब खत्म करूंगा तो हर साल एक एक सवाल ये सब आए. नाउ, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कल्चर, कल्चर की क्या विशेषता है? चलो बताओ वन बाय वन. यस, इंटेंजिबल तो अभी बताया है. हो, दैट इज नॉट द कैरेक्टरिस्टिक, दैट इज नेचर. दो चीजें होती हैं, कैरेक्टरिस्टिक मींस विशेषता और नेचर मींस प्रकृति. माई नेचर इज की आई एम स्माइलिंग पर्सन. माई नेचर इज की मुझे गुस्सा बहुत आता है. बट दिस इज नॉट द ओनली कैरेक्टरिस्टिक. कैरेक्टरिस्टिक इज कितना लंबा, कितना चौड़ा, कितना मोटा, ठीक है? दैट मीन्स नेचर इज ऑलवेज अ पार्ट ऑफ
characteristic. Characteristic is not always the nature. So, yes, very good. So continuation, मैं लिख देता हूं, लेकिन थोड़ा दो चार बाद लिखा जाए, कोई दिक्कत तो यहां लिख देता हूं. That means culture is always continued. So आपने अपना नाम एजाज बताया था ना, आफ्ताब. बेटा आफ्ताब ओनली कंटिन्यूड इज नॉट ए गुड वर्ड. दिस ऑलवेज चेंजेस विद कंटिन्यूटी, इजंट इट? सो यू कैन राइट हियर एलिमेंट्स ऑफ चेंजेस एंड कंटिन्यूटी. और वन थिंग, वॉट एवर वी हैव रिटन इन द प्रीवियस सेक्शन, इंटेंजेबल, इट इज अ माइंड, इट इज आइडियोलॉजी, इट कैन नॉट बी सीन बाई फिजिकल ऑथेंटिकेशन. That is the part here characteristic, but some more thing. Elements of changes and continuity. Number one, beta, culture is dynamic, isn't it? Delhi ka culture, nuclear family. Go to our villages, joint family. यहाँ पर किसी के घर पे जाओ, एक दिन रुक जाओ तो फिर समझ लो tension. वहां जाने लगो तो जाने नहीं देते, हो रुको रुको दो दिन और तीन दिन और. और यहां उनको पता चल जाए कि रात का डिनर भी करके जाने का सीन है, तो शाम को ही कुछ बताना हो, बच्चे का कॉपी लेना है, किताब लेना है, फूल जाना है, ये वो. कल्चर वो शेर है ना कि कोई हाथ भी ना मिलाएगा जो गले मिलोगे तपाक से. कोई हाथ भी ना मिलाएगा जो गले मिलोगे तपाक से. तपाक माने तुरंत. ये नए मिजाज का शहर है, थोड़ा फासले से मिला. तो कल्चर इज डायनामिक. कबीरदास ने क्या कहा, घाट घाट पे पानी बदले सौ घाट पे वाणी. ये हिंदुस्तान का कल्चर है. घाट घाट माने जगह जगह पर पानी बदल रहा है और सौ कोस पे वाणी बदल रही है, माने बोल चाल. सी हियर, दिल्ली में गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग और खाया पिया लिया, तूने खाया ये किया वो किया है. जिसको नॉर्थ इंडिया वाले थोड़ा बाद में एडजस्ट कर पाते हैं, इधर हरियाणा बेल्ट वो प्यार से बोलते हैं तो भी लगता है कुछ मार रहे हैं. फिर लखनऊ में जाइए तो वो नवाबी वो अदब की दिल वैसे ही खुश हो जाए है. तो ये क्या है, डायनामिज्म. सेकेंड थिंग, स्टॉप. Today, most of the institute people used to start are using PPT, PowerPoint. What is this? Cumulative. पहले जितना था वो तो चल ही रहा है, कुछ और चीजें भी ऐड हुई. तो it is always. Third thing is very important. Stop writing. Today, even अपने ही घर में, अपने ही मोहल्ले में, वी आर ऑलवेज अ पार्ट ऑफ इवेल्युएशन. हमेशा हम लोग इवेल्युएशन के पैरामीटर पर होते हैं कि नहीं होते. फॉर एग्जाम्पल, यू पीपल आर प्रिपेयरिंग. सो मोहल्ले में आसपास जिले में कोई पास कर गया हो, फलाने का लड़का पास कर गया, बोलो पीसीएस भी निकल जाए तो भी. घर वाले ये न्यूज हमें आपको बताने से नहीं भूलते. किसी योर वन ऑफ द फ्रेंड सी फला फला का लड़का क्लियर द एग्जाम. और घर में शादी होती है तो नई बहू आती है, तो वैसे ही सास बहू का चलता रहता है ना. सास समझते हो ना, मदर इन लॉ समझते हो ना बेटा. हाँ भाई, पता नहीं क्यों लंदन डायरेक्टली तो बड़ा क्वेश्चन मार्क है पढ़ाने के लिए. क्योंकि पहले तो हमें आपको सिखाना है कि हिंदुस्तान है क्या. दिल्ली हिंदुस्तान नहीं है जो सिटिंग इन द नॉर्थ ब्लॉक मेकिंग द रूल्स एंड रेगुलेशन फॉर द होल ऑफ इंडिया. यस, इन एन एसी टेम्परेचर 16, पता ही नहीं कि 49 भी चलता है बाहर, और थोड़ा और बाहर निकलो तो लोग हीट वेव से मरते भी. इसलिए पूछ लेता हूं बीच बीच में. तो सास बहू, एवरी सास एटलीस्ट एस्पेक्ट कि उसकी बहू फलाने की तरह होगी. किसी को देखा ही होगी ना कि वो घर में गई, वो तुरंत आई, प्रणाम चाची जी पानी. तो हमारे यहां भी कोई आए तो मेरी वाली भी तुरंत ये करे, ऐसा देखा है. हैं? किसी के भाई ने कुछ गिफ्ट किया तो यू आल्सो एक्सपेक्ट समथिंग, कि उसी तरीके का कुछ होना चाहिए. यस, क्लास चल रही है ना, कई सारे सेक्शन हैं, कई सारे टीचर हैं, आते हैं जाते हैं,
बट यू एक्सपेक्ट समथिंग फलाने की तरह होना, फलाने की तरह डिक्टेट होता, यू डू ना, यू गो टू योर रूममेट्स रूम, उसका रूम पार्टनर बड़ा अच्छा लगा, नो डिस्टर्बेंस, चला जाता है जब आप आते हैं तब, रात को फोन करता है 10 बजे, आऊं, एवरीथिंग इज वेल, नहीं नहीं अभी नहीं, 2 घंटे बाद भाई अभी पार्टी चल रही है, ही सिटिंग ऑन द बतरा एंड टेकिंग ए कप ऑफ टी, यू एक्सपेक्ट कि तुम्हारा भी रूम पार्टनर तुम्हारा दोस्त आए तो मतलब क्या, कल्चर इज ऑलवेज आइडियलेशनल, आइडियल मींस यू कंसीडर समथिंग एज एन आइडियल, उसी तरीके से होना चाहिए, नहीं ये सबसे बड़ी खास बात है कल्चर की, तो कल्चर इज आइडियल से बना आइडियलेशनल, क्लियर, दीज ऑल आर द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इंडियन कल्चर। नाउ कम टू योर नेक्स्ट टॉपिक, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इंडियन कल्चर, भारतीय संस्कृति की विशेषताएं। अभी तक तो हम लोगों ने कल्चर एज अ होल पढ़ा, नाउ वी आर कमिंग टू द टॉपिक चलो वन बाय वन, सनी लेट मी नो द वन कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इंडियन कल्चर। वेटिंग सिंस लास्ट 1 आवर, चाय का इंतजार, लाओ लाओ लाओ, अभी तुम्हें ब्रेक करने वाला था चाय के लिए, हाँ यस बताओ, थोड़ा पानी भी, थोड़ा पानी, इट इज ए मिक्सचर ऑफ, वेरी गुड, ऑफकोर्स वी हैव सो मेनी कल्चर्स अलॉन्ग विथ सम ऑन द बेसिस ऑफ सम रिलीजियस लाइन एज वेल एज ऑन द बेसिस ऑफ सम सर्टेन आइडियोलॉजिकल लाइन, सी वी हैव सो मेनी रिलीजन इन अ सिंगल सोसाइटी, हिंदुइज्म, इस्लामिज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म, सिखिज्म, क्रिश्चियनिटी, जोरोस्ट्रियनिज्म, माने पारसी, ज्यूज जिसे कह सकते हो, है कि नहीं, सो ये पानी रखा था, थैंक यू, मिल गया, वो ठंडा है, ये ले जाओ, दैट मींस ही इज राइट, इट इज अ मिक्सचर ऑफ, मिक्सचर ऑफ, मिक्सचर ऑफ, वन बाय वन पे लिख, इट इज मिक्सचर ऑफ, ही सेड वेरियस, तो बेटा दिए मिक्सचर ऑफ वेरियस कल्चर माने वेरियस, यस ही सेइंग डाइवर्सिटी है, लेकिन उसके बाद भी हम सब एक हैं, तो यूनिटी अलॉन्ग विथ, एम आई राइट और रॉन्ग, द मोस्ट प्रोमिनेंट फीचर ऑफ आवर इंडियन कल्चर, जिसको हिंदी में कहते हैं विविधता में एकता, तमाम सारे धर्मों को मानने वाले, हैविंग डिफरेंट डिफरेंट रिलीजियस बिलीफ्स बट स्टिल लिविंग टूगेदर as a family since time immemorial, yahi nahi, whosoever came, be it invader, be it trader, be it ruler from outside India, they got intermingled with the Indian culture and result is a composite culture. Kya? Composite culture. We cannot say that Indian culture is heterogeneous. Yes, it is heterogeneous, but along with the heterogeneity, unity is there. This is the reason that in the medieval period, when the Islam came to India, then we write down
इंडो इस्लामिक कल्चर इज इक्वल टू कंपोजिट कल्चर. मुगल पीरियड देन वी राइट इंडो डैश टर्किश डैश मुगल अगेन इज इक्वल टू कंपोजिट कल्चर बिकॉज दे इंफ्लुएंस द इंडियन कल्चर एट द सेम टाइम दे वर इंफ्लुएंस्ड बाय द इंडियन कल्चर सो बोथ एडजस्टेड एंड एक्यूमुलेटेड इन सच ए वे दैट फाइनल आउटकम इज कंपोजिट कल्चर इन एवरीवेयर. टेक फॉर एग्जाम्पल आर्किटेक्चर. Whenever they came, some old buildings were there. That means prior advent of them. So they did not abolish as a whole. No. They modified it in their own way. And some new were created. That was an amalgamation of the previous one plus the ideas that they had. So new one. Indo-Islamic architecture. Qutub Minar. बिफोर द कुतुब मीनार ढाई दिन का झोपड़ा दैट मास्क बिल्ट बाई कुतुबुद्दीन देवर नॉट द ओनली बिल्डिंग्स आर यू रीड इट अर्ली इस्लामिक आर्किटेक्चर इन इंडिया नो अर्ली इस्लामिक आर्किटेक्चर इन इंडिया व्हेन द फर्स्ट टाइम अरब एज ए ट्रेडर्स केम टू इंडिया इन द 6th-7th century AD. And when they came to India, they got settled down here, Kerala, Malabar coast. So the first Islamic building in the form of masjid is here. 6th-7th century AD. जो कि हमारे दिमाग में होता है केवल कुतुबुद्दीन ऐबक से शुरुआत. अब अगर एग्जाम में लिखने को आया बिगनिंग ऑफ इंडो इस्लामिक कल्चर और इस टाइप का सवाल विदाउट साइटिंग दिस डिफरेंस You cannot clear a difference with the other's answer. क्योंकि जब भी दिमाग में बात होती है जेहन में यही आता है कुतुब मीनार कुतुबुद्दीन ऐबक और उससे पहले ये आ रही बात है और उसके भी पहले एडवेंट ऑफ जब इस्लाम की बात हुई उसके बाद भारत में ही रीड अरब इन्वेजन ऑन इंडिया 712 AD बाई मोहम्मद बिन कासिम. Before that, you have to understand what was the reason behind that invasion. So various aspects are there. Leave it. So unity along with diversity. Yes, very good. Number two. Yes. So Nisa, tum bolo. Ek aadh example do na, beta. Kyun? Aap inse kam salary logi? Nahi na. Phir ek to batana padega. Ye to zabardasti hai. Nahi batayenge. नहीं बताओगे भाई फीस जमा की हो बैठे हो आपके लिए 2 घंटे खर्च कर रहे हैं घर वालों ने पैसा दिया है सोचो नहीं बता पाओगे तो इनको सबको ही कौन सा आता है ये जो फीलिंग है आपके अंदर नहीं बताएंगे या नहीं आता सर ये तुरंत बोल देते हो बिना सोचे अभी सोचोगे तो उत्तर निकलेगा तो ये मत कभी संकोच करो कि वो क्या कहेंगे वो लर्न करने आए हो सीखो बिकॉज दिस इज नॉट अ जनरल क्लास And you are not a student. Here you all are aspirant. An aspirant who aspire. Aspire means not ichha, will. No. Aspiration is something different. For that purpose, you go beyond your capacities and you try to get it till the time you don't get it. Aspiration. So UPSC calls you dear aspirant. Kya UPSC ki dictionary mein student ka meaning nahi hai? Hai na? But UPSC does not write dear student. UPSC always writes on your admit card dear aspirant. Have you gone here? छोटी छोटी बातें. चलो कुछ तो बोलो. अरे patience कितनी देर से आपको सुन रहे हैं. This is the characteristic of our Indian culture. Good, but patience is not our culture. कहाँ patience है? ऐसा कहाँ है border पे खड़े होते हैं तो patience कहते हैं sir I have so much patience. Do whatever you want to do. ना एक लगी तो धीरे धाए से मारते हैं लो बैक टू बैक कहां पेशेंस है बताओ. डाइवोर्स माने वो तलाक वाली बात कर लो. अरे कहां की बात कहां ले आए भाई. वो एक किसी ग्रुप का हो सकता है वो किसी एक धर्म का हो सकता है. मैं इंडिया की बात कर रहा हूं बेटा. आई एम नॉट आस्किंग अबाउट द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एनी पर्टिकुलर रिलीजन की डाइवोर्स होता है. अरे भाई क्या बात कर दिया तुमने तो मजा कर दिया राहुल. है कहां पढ़े
पिछले 15 सालों में पहली बार ये एग्जांपल लिया किसी ने कि सर डाइवोर्स इज आल्सो कल्चर, यस पेशेंस इज कल्चर। अच्छा तो क्या करते भाई, व्हाट कैन आई डू, क्लास छोड़ के जा नहीं सकते इंडिया में। अच्छा एनी वे, हाँ चलो वो दूसरे वे में हो गया। आओ अडॉप्टेबिलिटी एंड एक्सेप्टेंस विद अदर कल्चर, उसे कुछ अदर शब्दों में कहा जाए तो कह सकते हैं टॉलरेंस। कह दूं हैं, कह दूं, शुड आई लाइक टॉलरेंस? यस इट इज अप टू सर्टेन एक्सटेंट राइट, बट एट अप टू द लेवल ऑफ यूपीएससी वी डोंट, वी शुड अवॉइड दिस टाइप ऑफ वर्ड, वी शुड टेक द वर्ड दैट इज द पार्ट ऑफ देयर वर्ड। उसे कह सकते हो यूनिवर्सल ब्रदरहुड, जब उससे बड़ा वर्ड हमारे डिक्शनरी में है तो उससे बड़ा वर्ड लिखो। टॉलरेंस इज अ पार्ट ऑफ ब्रदरहुड, देन यू कैन लिव टूगेदर ना, वेन यू वुड हैव द फीलिंग ऑफ अडॉप्टेबिलिटी एज वेल एज द फीलिंग टू ऑलवेज मॉडिफाई योर सेल्फ। एंड देन मिस्टर राहुल योर आंसर पेशेंस, ऑल दीज आर द पार्ट ऑफ यूनिवर्सल ब्रदरहुड। अंटिल एंड अनलेस यू डोंट हैव द ब्रदरहुड यू कैन नॉट सिट इन द क्लास, सो इट इज यूनिवर्सल ब्रदरहुड। इन हिंदी विश्व बंधुत्व, दिस इज द रीजन दैट दिस एंड दिस टूगेदर कंस्टिट्यूट्स द इंडियन मोटो दैट इज वसुधैव कुटुंबकम। नाम सुना है, वसुधैव कुटुंबकम। प्लीज नाउ थर्ड कैरेक्टरिस्टिक गर्ल्स विंग, इधर से आंसर नहीं आ रहा। ऑल दीज टू आंसर्स वर गिवन बाय दीज पीपुल, यस। और सो गुड नेम बेटा, रंजीत के बगल सुनिया बताओ बेटा, फ्रैटर्निटी, वेरी गुड फ्रैटर्निटी, व्हाट डू मीन बाय फ्रैटर्निटी सोनिया? हाँ तो देन जेंटलमैन इट इज रिटन हियर ब्रदरहुड, यू आर राइट, बट गिव मी एनी न्यू वन। यस इन द लाइन ऑफ सोनिया, यू बेटा चेतना ना, सैली बोलो, नहीं पता, पता है क्या नाम है पूरा है? सैली मित्तल, वेरी गुड। धर्म हिंदू, सपोज दैट यू बिकम द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, यू विल ओनली अलाउ द हिंदू रिलीजन टू रूल, व्हाट विल यू डू? अब चुप रहो भाई, किसने क्यों तुम्हें फीस दी है, किसने बोला, रुक जाओ भाई, नहीं सॉरी की बात नहीं, ऐसा कोई जुर्म नहीं कर दिया बेटा कि हर कुछ भी कर दो सॉरी, लर्न सीखने दो, अभी इसके मुंह से आंसर निकलवाता मैं। सेकुलरिज्म, इजंट इट? और जब वो बोलती तो बेर स्टार्विंग करती तो खुद ही बोलती, इसलिए मैंने कहा सेकुलरिज्म। हेलो Stop, try to understand this line, secularism. What do you mean by the word secularism? Equal status to? Equal status to all religions. Naam kya hai Nisa? Neetu. मेरे जीएस मेंटर क्लास में, जीएस मेंटर क्लास में, सो इक्वल स्टेटस टू आल। अभी तुम बताई थी तुम बीए कर रही हो, यही पढ़ी हो किताब में? हाँ पढ़ी, मीनिंग नहीं समझ रही बच्ची इस, यही नहीं पूरा हिंदुस्तान यही समझता है, तो ये तो है ही है, बट व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सेकुलरिज्म? द मीनिंग ऑफ सेकुलरिज्म इज नॉट धर्म निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष, क्यों समझो? दिस सेकुलरिज्म डज नॉट मीन दैट इंडिया इज न्यूट्रल इन टर्म्स ऑफ रिलीजन, नो,
India is not neutral in terms of religion. Even India is playing a positive role in the religion. By the way, equal protection to all without any discrimination. That is there from the Article 27 to 28, right to religion. That is the only fundamental right to our constitution that makes the India a truly secular state. That does not mean that India is devoid of the religion and no. But even if you go to the West, if you go to the WEST West, you will find out there is a clear cut demarcation between state and religion. Both are separate, and state does not play any role in the terms of religion. But here, India is not divided off. India is playing positive role, affirmative role. Promotion to all, protection to all, without any discrimination. This is the basic fundamental difference between Indian secularism and 2016 mains question, very beautifully was asked in the mains examination, 10 words, 200 marks, 200 words, 10 marks. Question number 13, that clearly says, bring out the difference between the Indian secularism and the Western secularism. 200 words, 10 marks. Sociology wale teacher ne kaha hai, toh humara sawal hai. Social issue ka sawal hai. So, jab culture is a way of life ho jata hai, toh everything comes into that part. This is the characteristic of Indian culture. So, likh loge aap 200 words, now you can write 10 marks. How Indian secularism is different from Western secularism. लिख लोगी हैं लिखो तो फिर राइट डाउन ना प्रत्यक्षम किम प्रमाणम राइट डाउन दिस क्वेश्चन क्वेश्चन राइट डाउन क्वेश्चन मीन्स ब्रिंग आउट द नॉट ब्रिंग आउट व्हाट इज द मेन डिफरेंस हा सॉरी सॉरी हाउ डज नो नो नॉट हाउ डज हाउ इंडियन secularism is different from Western secularism. How Indian secularism is different from Western secularism? 10 marks. 200 words. Today go to home, write down and show me tomorrow. Don't write in the panna. Panna hota panna. Panna phir phaal ke de dete ho sir ko. Isi copy mein likhna. Main class mein hi check kar dunga, 2 minute lagega hardly. But write down. Without ye, kisi hume likhna nahi aata. Clear? So this is all about characteristic of Indian. One more characteristic. सी हमारे यहां सब धर्म के लोग तो हैं, सबने कहा कि सर यूनिटी बट डाइवर्सिटी, सर फ्रेटर्निटी, सर ब्रदरहुड, सर पेशेंस, सर सेकुलरिज्म. वन मोर कैरेक्टरिस्टिक इज देयर दैट इज अ फीचर ऑफ इंडियन कल्चर. बोलो निशा. ये कहेगी बाबा मुझे ही बोलते हैं, अब तुमको नहीं बोलूंगा. इस क्या नाम था, स्मिता, अस्मिता, सुभाष्मिता. बोलो सुभाष्मिता. फिर तुम सर हिला दिया भाई. अच्छा चलो इधर से बताओ भाई, लड़कियों से पूछेंगे ही नहीं. ये लाइन तो हो चुका है, अब ये लाइन का उत्तर मिलना बाकी है. हाँ बोलो. इन्होंने बोला, इन्होंने बोला, कुछ भी बोलो, सोचो तो. एंड यू नो वेरी वेल. थिंक ओवर इट एज ए इंडिया एज ए होल. क्लोज योर आइज बाबा रामदेव स्टाइल. डू 2 मिनट कपाल भाती. टेक लॉन्ग लॉन्ग ब्रीथ. लंबी लंबी सांस लो, फिर लंबी लंबी सांस छोड़ो. क्या निकल के आ रहा है बोलो.
क्या निकल के आ रहा है? यार दुनिया फर्जी है। जब आप एकांत में होते हो आज भी, कभी गौर करना, when you sit alone without any materialistic aspect, the first word that come to your mind, everything is illusion, yaar. And particularly on the day when you go for the cremation of someone else, किसी की जब cremation में जाते हो ना, शमशान घाट पे जाते हो, नहीं जाते हो बोलो, तो फीलिंग आती है ये देख के कि क्या हो रहा है, दौड़ भाग की जिंदगी, ये बन जाए, वो बन जाए, धीरू भाई अंबानी बन जाए, मुकेश बन जाए, हैं सचिन तेंदुलकर बन जाए, एट द एंड ऑफ द डे सब बेकार है। अनुनाद से चोरी नहीं करूंगा, बेमानी नहीं करूंगा, करप्शन आता है ना, फीलिंग, दिस इज कॉल्ड नॉन मेटेरियलिस्टिक एस्पेक्ट। बट दिस इज in another word is called spiritualism. When on the other hand, two people are there, Sir Jagdish Chand Bose, Sir P.C. Ray, who invented something, C.V. Raman, making invention, leading India towards the path of development, Pokhran test, nuclear test, robotics, supercomputer, cryogenic engine, that leading to India in the ranking of top ranking of the world. On the one hand, this is there, and on the one hand, Baba Ram Rahim type. Janta is seeing Baba. So bahar se Baba, andar se leading India towards in the top ranking. But here, see the Sambhavas, कोई काम नहीं होता, हुक्का पी रहे होते हैं जो भस्म लगाए अपना मस्त, वो भी एस्पेक्ट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ इंडियन कल्चर, राइट डाउन, मैटेरियलिस्टिक एज वेल एज नॉन मैटेरियलिज्म इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फीचर ऑफ इंडियन कल्चर। क्लियर? सो इफ दिस मच इज क्लियर, देन द फर्स्ट टॉपिक दैट इज बेसिक एस्पेक्ट of your culture is clear. Now, as I discussed, that without history, that means so much mixture is there. So now to begin with, now you have come across all the syllabus that what all we have to cover. Art, architecture, painting, music, dance, drama, literature, science and technology, religion, various philosophies, everything that we have to cover. Sufi, bhakti, even that is also the part of Indian culture. Clear? So to begin with, first of all, we'll come across ancient, we'll link it with the medieval, and then we'll link it to the modern Indian history. See, the first topic in the ancient is, as you know, before this, I would like to quote something, because that is the integral part of history and culture both. As you know that history, the meaning is clear, and that is clear itihas. Iti plus has. This has does not mean total end, here depreciation. Gentlemen, this itihas is classified in the three part. One is called, prehistory. Another one is called proto-history, and third one is history. I'm not entering into the history as a subject, but since it is linked, so I'm just giving you a brief idea.
What is prehistory? See here. Yes, only and only archaeological sources are there. Excavations, explorations, and then on the basis of that, the historians sit together, RB people sit together and reconstruct the Indian history, our history. Jo kuch mila after excavations, explorations, sitting and then linking it and reconstructing. That means here no written source is there. See beta is a proto history, gentlemen. This architecture is continued. Here no written, here it is written, but we are unable to decipher it. We are unable to decipher it. And third one is, this is also continued. We can read, and written sources are also there. In history, this is classified when the excavation was there, exploration was there. So only and only various stones were recovered. And stone tools. Kai sare pathar. एंड पत्थर के बने उपकरण मिले. अगेन आई रिपीट, आफ्टर एक्सकेवेशन वेरियस टाइप्स ऑफ स्टोन एंड वेरियस टूल्स मेड अप ऑफ स्टोन्स वर डिस्कवर्ड. सो नाउ द हिस्टोरियंस आर द रिसर्चर आर द आर्कियोलॉजिस्ट started to think over, यार ये क्या है, क्या कहें इसे. So they reconstructed the history of this period on the basis of stone and stone tools, and they referred this period as stone age. Because only stone, various stone, quartzite, dolomite, basalt, dike, chert, jasper. But deep में नहीं जाऊंगा, इसको भी stone age को भी डिवाइड किया गया है तीन पार्ट on the basis of stone and stone tools. In this period, this stone, this tools. In this period, this stone, this tools. In this period, this stone, this tools. What was the economy in this period? What was the economy in this period? What was the economy in this period? So, Stone Age. So, people called it. बैठे कहिए अब क्या किया जाए? आफ्ताब, परवेज, क्या किया जाए भाई? यार अब क्या करें, जब केवल पत्थर ही पत्थर मिल रहा है तो इसको चलो स्टोन एज कह देते. बोलो हैं, हम आपको देखो, वी आर नॉट द हिस्टोरियन हैं, बट कोई आदमी बहुत झूठ बोलता है तो उसको हम लोग झूठ भाई कहने देते, अपने मोबाइल में ही सेव कर लेते झूठ भाई. हाँ, जिस आदमी को बहुत जानकारी होती है उसको हम ही लोग टाइटल दे देते हैं गूगल बाबा, है नहीं उसका नाम. तो ये क्या है, ऐसे ही अपना हिस्टोरियन ने दे दिया नाम, तो इसको क्या नाम दिया गया बेटा, स्टोन एज. अब नाउ सी, दिस स्टोन एज इज फर्दर क्लासिफाइड. प्लीज सी, वन पैलेलियोलिथिक, देन मेसोलिथिक, एंड देन Neolithic. See the word lithic. See the word lithic. Stone. Technology के साथ stone जुड़ा होता है. Lith means stone. Lithic means stone का. Should I write the Hindi name also?
कंफ्यूज हो जाओगे. वैसे इसको बोलते हैं पुरा पाषाण काल. पुरा मीन्स बहुत पुराना. लिख देता हूं, कोई दिक्कत नहीं होगी, उससे समझ में आएगा. पुरा पाषाण, पाषाण तो समझते हो ना, पत्थर. पुरा बहुत पुराना, बोलते पुराना, पुरा वेरी ओल्ड. मेसो इट इज कॉल्ड मध्य पाषाण. व्हाट? मिडिल कह सकते हो. एंड दिस इज कॉल्ड, बोलते नहीं न्यू पिंच, कोई नया कपड़ा पहन के आता है तो स्कूलों में हम लोग चिकोटी काटते थे. बोलो, वो न्यू नहीं होता है, न्यू होता है, लेकिन बच्चे है ना प्रोनाउंसिएशन में न्यू न्यू पिंच न्यू पिंच. हंसो मत, मैं भी नहीं जानता था कि ये न्यू होता है कि न्यू होता है. तो अब जान पाया, मतलब वयस्क अवस्था के दौरान. तो इसको बोलते हैं नव पाषाण, नया पत्थर. बीच का पत्थर क्या होगा क्लासिफिकेशन? स्टॉप. दिस पैलियोलिथिक इज डिवाइडेड इन थ्री पार्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग. वन इज कॉल्ड ईएलपी, वन इज कॉल्ड एमपी, एंड वन इज कॉल्ड यूपी. लोअर पार्लियामेंट, मिडिल पार्लियामेंट, अपर पार्लियामेंट. आर लोअर पैलियोलिथिक और मिडिल पैलियोलिथिक एंड अपर पैलियोलिथिक. गर्ल्स बॉयज गेटिंग व्हाट वाज द स्टोन? आई एम नॉट गोइंग टू डील विद दिस, जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड. अब हियर ओनली एंड ओनली स्टोन. व्हाई दिस इज कॉल्ड दिस वन द समथिंग? अलग स्टोरी, समझो. स्टोन. अब हियर देयर बेसिस वाज they were food gatherers, their hobby was hunting, their hobby was very good. In paleolithic, this was continued in मेसोलिथिक. बट इन द एंड ऑफ द मेसोलिथिक, मैंने जब मेसोलिथिक खत्म हो रहा है लगभग, हियर स्टार्टेड Here started what? Herding. See on the board. Please see. We are doing prehistory. That period of history where no written sources. You know very well only archaeology. And the historian reconstructed their history is called prehistory. Since stone was discovered and stone tools, so historians called it. This age is classified in, bolo mere saath, Paleolithic, Neolithic, Mesolithic. In Paleolithic, Lower Paleolithic, Middle Paleolithic, Upper. Overall, their economy was food gatherers, hunting and fishing. In the it was continued in the Mesolithic period. In the end of the Mesolithic period, they started, do you know herding? Pasuon ko charana. Yes, grazing. Leke jaate hain gaon mein aaj bhi log na, bakri chara rahe hain, gaay le jaate hain, animals le jaate hain na. और गाय या बकरी या जो कुछ भी या चरते हैं शाम को लेकर आते हैं ना, उसे कहते हैं हर्डिंग. सी द ब्यूटी ऑफ दिस फेज. अब नाउ द हर्डिंग वाज देयर. नाउ दे थॉट कि अब इनको ग्रेज कराया तो छोड़ दिया, मजा नहीं आया, लो इनको बांध लें.
Suppose that you are herding to me, providing, and चारा मुझे मिला, अब हम चल दिए, अच्छा चलते हैं, आप चलता रहा, बट किसी ने सलाह दिया होगा या दिमाग में थॉट आया, यार ये क्यों जाने देते हो, यहीं रोक लो। तो सर रुकिए, कहां जा रहे हो? सर रुक गए। तो आपने सर के साथ डोमेस्टिकेशन किया। अब कोई आया, सलाह दिया कि इनको खिला रहे हो, पिला रहे हो, सुला रहे हो, इनका यूज भी करो, काम वाम करो। तो उनका सर थोड़ा आज थोड़ा एंशियंट, आज थोड़ा सर कल्चर वाला ये पार्ट है, सर आज थोड़ा सा साइंस टेक भी होता तो मजा आता है, बोलो। तो ये सब तो हमसे एक्सपेक्ट कर रहे हो, इनसे क्या एक्सपेक्ट करोगे? जानवरों से वफादारी, बोलो। तो अब इनका यूज कहीं ना कहीं तो करोगे। क्या शुरू हुआ, बोलो इधर। स्टॉप राइटिंग, सी द ब्यूटी। द पर्सन हु वाज फूड गैदरर, हंटर परफॉर्मिंग फिशिंग, स्टार्टेड नाउ इनिशियली एग्रीकल्चर वाज लाइक सेल्फ सफिशियंट। Slowly, slowly, and gradually, there might be possibility that so now yield. So there might be requirement. Khaliya. Consumption and then it is something surplus. उसे बेटा स्टोर के लिए कुछ चाहिए कि नहीं चाहिए? अब उस टाइम पे तो आज की तरह कोल्ड स्टोरेज गो डाउन होते नहीं थे, पत्थर बहुत टाइट होता है तो कुछ काम बनेगा नहीं, तो मिट्टी तो ऑलवेज अवेलेबल, बोलो। तो स्टोर करने के लिए क्या बनाया, बर्तन। अब उस टाइम पे तो सोना चांदी का बर्तन बना नहीं सकते, तो किसका बनाया, और मिट्टी के बर्तन को कहते क्या है, संस्कृत में मृद माने मिट्टी, मृदा, भांड माने बर्तन। कहते सर जरा अंग्रेजी वाला बोलो, हमारा कॉन्वेंट वाला, तो वो है पी ओ टी टी पॉटरी। क्या क्या बेटा? हाँ पॉटरी। क्या बेटा? यस। मजा नहीं आया अभी, शांत रहो। अब नाउ यील्ड इज मोर, more than consumption, अरे please see on the board, copy paste, more than consumption, surplus, requirement of storage, result is बर्तन। बर्तन बोले तो pottery। just think over here, the person who used to wear nange punge and all those things now started to do, and not only this, usko ye samajh aa gayi ki beta rakh lo, bure samay mein kaam aayega, storage. There might be possibility that slowly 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 slowly, dheere dheere dheere, this yield is further much more.
What would be the result? अभी तो surplus है तो आपने रख लिया. Now more than surplus, what will you do? अरे भाई stop, समझो चीजों को. Whenever you come to the go to the school with a single paratha as a lunch, तो कभी transfer करते हो एक दूसरे को, चुपके से खा लिया. लेकिन जब पराठा ज्यादा, थोड़ा पराठे के बदले सब्जी अचार ट्रांसफर, आओ आओ कम कम लंच करोगे, लंच करोगे. लेकिन जब सिंगल था तब, बिकॉज दैट वाज ओनली फॉर कंजम्पशन भाई, पर्पज. कंजम्पशन तो ये क्या दो ही क्या है, उसके बाद भी मोर है और ज्यादा है, तो क्यों ना एक्सचेंज कर लिया जाए. बोलो, पराठा के बदले अचार, तो क्या होगा? बोलो, एक्सचेंज होगा तो क्या आएगा? अरे तब आज की तरह गांधी बाबा का नोट नहीं आएगा, लेकिन कुछ तो आएगा, जो भी हो, रेवेन्यू. और रेवेन्यू आएगा तो कोई कहेगा सर हम तो BMW लेंगे, कोई कहेगा सर हम तो i10 लेंगे, कोई कहेगा सर, बोलो. और तब जिसके पास नहीं होगा बेचारे वैसे ही अभी गर्मी में सड़ रहे हैं, अनसिविलाइज्ड. और हम, अरे किसका बैकग्राउंड क्रिएट करेगा, ये किसका बैकग्राउंड क्रिएट कर रहा है? ये लिखा तो है भाई, क्यों आप? यस, इट इज क्रिएटिंग द बैकग्राउंड ऑफ होम, सिंधु घाटी सभ्यता, जो कि हिंदुस्तान की नहीं, इंडियन सब कॉन्टिनेंट की पहली सिविलाइजेशन है, फर्स्ट सिविलाइजेशन ऑफ द इंडियन सब कॉन्टिनेंट, हूज कंटेम्पोररी इज इजिप्ट, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन. स्टॉप. तो अगर कोई आपसे कहे ये लोग यहां से लेके यहां तक ये सब एग्रीकल्चरल हैं कि नहीं, आर दे आर एग्रीकल्चरलिस्ट, दे आर आल्सो पेस्टोरल. इफ इन द एग्जाम कैन बी से दैट अर्ली, ये कौन है, एग्री कल्चरिस्ट एंड दीज पीपुल पेस्टोरल एंड पेस्टोरल कम्युनिटीज ने IBC का बेटा बैकग्राउंड तैयार किया कि नहीं तैयार किया? बोलो, क्रिएटेड फेवरेबल conditions for rise of IV comment, tippadi kijiye, or athava in another way the question, that do you think that the early agriculturalist and pastoral communities created the favorable background for the rise of IVC? Substantiate your answers with the suitable examples. आई बात समझ में? ये मेंस का सवाल है और कल्चर इतना बड़ा पोर्शन हो चुका है कि वो बहुत डीप में जा रहा है, तो ये भी एक ना एक दिन सवाल बनेगा. क्योंकि सिविलाइजेशन की शुरुआत कहां से हो रही है? यहां से हो रही. तो एब्रप्ट तो है नहीं कि सवेरे आंख खोले, अच्छा कालीबंगा, अच्छा मेहरगढ़, अच्छा मोहनजोदाड़ो, ऐसा तो है नहीं. बिकॉज इन हिस्ट्री एवरीथिंग इज ए प्रोसेस, इट इज नॉट एन इवेंट. आपका एग्जाम पास करना आपके लिए कोई घटना नहीं है. फॉर मी इट इज नॉट एन इवेंट,
It is a process that started 2 years, 3 years back when you just imagined about preparation of civil services and finally culminated in the form of your success. It is history. So in history, nothing happened. Ki chaa, khula to gir gaya, bomb gir gaya. Bomb bhi girne ke piche background hai. Aisa nahi hai that in the morning we just wake up and say, okay, Mehargarh is saying, hello, good morning, everybody. I am IVC. It started very earlier. From the time the human came to the earth. But how the development took place? Aayi baat samajh mein? To itna batane ke piche reason kya tha mera? Ye to bahut baad mein aaya. Aur yahan pe hum likhna bhi jaan gaye the. Bhale hum padh nahi paaye. Bolo, aisi degree nahi hai BTech, BCA, MBA ki hum usko padh sake. Am I right or wrong? Lekin yahan par jab itni cheeze ho rahi hain, तो क्या किया होगा इन लोगों ने? खाली दिमाग शैतान का घर. हाथ था ना, बोलो. एंड इफ यू गो टू द एंथ्रोपोलॉजी, तो इन द अपर पैलोलिथिक होमो सेपियंस केम. आपने नाम सुना होगा जो हमारे पूर्वज हैं, हैं आवर चचा जी, होमो सेपियंस अंकल सार देयर. जब वो सीधा हो गए, पहले झुकके चलते थे ना, थोड़ा खड़े हुए ना, फिर रीढ़ की हड्डी सीधी नहीं थी ना, थोड़ी सीधी हुई, स्ट्रेट. इसे कहा जाता है इरेक्ट. पहले होमो इरेक्ट, इरेक्ट, फिर यूज ऑफ हैंड, होमो हैबिलस. सब चीजें आती हैं एंथ्रोपोलॉजी में, हैबिलस, होमो हैबिलस. अब हाथ है तो क्या होगा? हाथ से क्या करते हो? अब बैठे बैठे क्या करोगे? पत्थर ही पत्थर. बोलो, हाथ का यूज करना शुरू कर दिए, अभी तक झुकके चल रहे थे, अब थोड़ा इरेक्ट हुए. अब ये, अब यूज ऑफ हैंड, तो पत्थर ही पत्थर उठा लिया, दो पत्थर है. आप भी देखो, कुछ लोग बैठे रहते हैं तो कहते हैं बाल आ जाएगा. करते हो ना, अब क्या करो? तो पत्थर ले लिए, इसे कर रहे, अब कहते चट से हो गया. ओ आ गा, आ गा, आ गा. हसो मत, मेरी हर बात में सच्चाई छिपी है. प्री का सवाल, हु वाज द फर्स्ट हु यूज द फायर फर्स्ट? होमो हैबिलस. और आए कब? यस, हाँ, अपर पैलोलिथिक से पहले. अपर पैलोलिथिक में तो होमो सेपियंस बाकायदा हमारे आपके टाइप के रेडीमेड अंकल्स वर देयर. मिडिल पैलोलिथिक, यस. लिसन, स्टॉप. अब पत्थर किया तो क्या भला? फायर. अब फायर का दो फायदा, एक तो लेटर ऑन यू सी आग पकड़ लिया भाई, तो जो मेटल था वहां पिघल गया, अब पिघलने के बाद पत्थर से जुड़ गया, बोलो, तो वो फेज एक दूसरा बन गया. कैल्कोलिथिक आर चैल्कोलिथिक, कॉपर प्लस. दूसरा क्या हुआ? ये पत्थर है, अब यूज करने लगे, है, आग जलाना सीख गए. अभी तक कुछ भी मिल गया तो खा लिए, तब बाकायदा पकाने लगे, चिकन मटन, थोड़ा मसाला भी पड़े, थोड़ा है, और खा पी लिया, पेट भर गया. अब क्या करेंगे खाने पे? जब एवरीथिंग इज फुलफिल्ड, इंटरटेनमेंट. हम लोग क्या करते हैं? पार्टी जब करते हैं टाइट पूरा, उसके बाद क्या? इंटरटेनमेंट. अब हम आप एंटरटेनमेंट में क्या करते हैं? डांस, गाना, म्यूजिक. तब के पास म्यूजिक था नहीं, लेकिन डांस वांस तो तब भी कुछ हिलते होते. उनको हम आपको डांस कह रहे हैं, उनको भले वो लोगों ने डांस वर्ड ना दिया हो. कलाकारी करने लगे, पत्थर के गुफाओं में रहते थे तो पत्थर की दीवालों पर ही कुछ गोदने गादने लगे. अब वो क्या लिख सकते हैं? दैट दे कैन ओनली राइट व्हाट एवर दे सॉ, whatever they do. They saw people are hunting, they saw people are doing fishing, they saw people are dancing, they are doing even like this. Wahi to banayenge even daily life, mundane character. From the very beginning, female and children are the two important aspects of the every human life. So female, children, female are doing dances,
अब हंटिंग में किसका किसका हंटिंग, जिसका जिसका करते होंगे, अर्थात जो जो एनिमल देखते होंगे उनका उनका फिगर। और शुरू होती है भारतीय इतिहास की कला की पहली सीढ़ी, इसे कहा जाता है और हिस्ट्री ऑफ रॉक पेंटिंग्स इन इंडिया, हिस्ट्री ऑफ रॉक पेंटिंग्स इन इंडिया। देखनी मैं सीधे आईबीसी शुरू कर दूं, इससे पहले अगर आपको रॉक पेंटिंग नहीं बताया तो इट वुड बी इनजस्टिस विद द सब्जेक्ट, बिकॉज चीजें शुरू तो हो रही वहीं से। समझ में आ गई बात, तो समझ गए यहां तक, बोलो एनी डाउट, दिस क्वेश्चन प्लीज राइट डाउन एंड टूडे गो टू होम एंड राइट डाउन द आंसर। Please write down this question. Early agriculturalist and pastoral communities played created favorable conditions for rise of IVC. Can you write? Yes. Nothing. No. Just starting from here and step by step showing the examiner that how sir finally it created the background for rise of IVC. How they initially were this. This was continued. How in the end of this period did they these features were added, how in the Neolithic phase further, and then requirement of storage, then coming of pottery. Bolo, stop writing. Kitni badi hai beta change hai. Jo aadmi nanga punga ghoom raha ho, wo aapke saamne bartan banane laga, khane ko cheezon ko rakhne laga. Bolo, thoda bahut coat pant tie pehen ke aane laga, halanki nahi aate the. To aapko lagega nahi bahut change hai yaar. Jo aapka dost दिन भर मुखर्जी नगर की गलियों में घूमता रहता हो बिजी विदाउट बिजनेस है, उसको आप एक दिन देखो कि ही इज द मास्टर ऑफ ऑल द वेदास, चतुर्वेदी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी है, सब उसका तैयार है, आपको लगेगा नहीं यार हमारा चेंज कैसे, ये तो दिन भर वहां घूमता रहता था, ये तो उसके साथ घूमता था, ये तो वो करता था। तब बगल वाला दोस्त कहेगा इसी को कहते हैं रिवोल्यूशन। Am I right or wrong? रिवोल्यूशन की हिंदी क्रांति। बदलाव को क्रांति तब कहा जाता है जब बहुत बड़ा बदलाव होता है। जो परंपरावादी घर हो, ट्रेडिशनल वाला, वहां पर कोई लड़का भाग के लव मैरिज कर ले या लड़की, क्रांति कर दिया भाई साहब लड़की, हाँ यस। तो रिवोल्यूशन मींस चेंज, चेंजेस इन अ ब्रॉडर एस्पेक्ट, सी द चेंजेस, people who were food gatherer, who were hunter, who were fishing, doing fishing, started agriculture, making pottery, storage, not only this, surplus, exchange, barter system, and paving the background for the first civilization of in Indian subcontinent. Changes nahi hai beta, isiliye kuch itihaskaron ne some historians called this phase as a Neolithic revolution, and the historian is Professor Garden Child. Due to these changes, or beta, these changes aam nahi hai, these are abnormal changes. Bolo, clear? Samajh gayi? Samajh gaye? Is there anybody in the class? Any doubt with the subject, with the syllabus, what are we have to cover and how we have to cover? Linking with that historical aspect is clear? नहीं मजा आ रहा, ये कुछ बोली नहीं रही बेटा, हेलो, नींद आ रही, क्लियर? यस यू, नहीं मजा आया कुछ, चेहरे पे वो सिकन है भी ऐसे लग रहा है, क्या है? हियर, आप कुछ समझे? No, देखो he is clear, कुछ नहीं समझे, got it? नहीं समझ में आया? Have you got it? Are any doubt? Got it? 100% झूठ, 100% तो कोई कोई चीज समझ ही नहीं सकता। चलो this line समझ गए, but please go to home, write down the answer without any but, don't write on the page, write down the same notebook. I will evaluate here. That question has been asked. This question might can be asked in the coming years, either this year or that year, whatsoever the case may be. Clear?
थैंक यू।